तो भाई आज हम लोग बिल्ड करेंगे एक बोर्ड्स जो भाई थंबनेल देख के ही सबको पता चल गया होगा। और वो बोर्ड्स है इस बच्चे का। इसको पता है जो मेरा भाईपर खरीदा था, ठीक है, भाईपर से अपग्रेड करके अब बोर्ड्स हो रहा है। ये देखो बोर्ड्स अभी ये बिल्ड होगा। एंड इधर है बाकी का पार्ट्स, ठीक है। बोर्ड से का रिम सब कुछ सही है, सब कुछ हो जाएगा, बस फॉर्क चेंज करेगा बाद में। और ये सब है पड़ा हुआ टूल्स वगैरह। अभी ये सब फिटिंग करते हैं धीरे धीरे एंड दिखाते हैं आप लोगों को क्या होता है बिल्ड में। सो अभी इसमें हम लोग ग्रीसिंग कर लेंगे। भाई तो एकदम पाती वाला ग्रीस लाया है, हम उसको बोले दामी ग्रीस यूज़ करने का, क्या सिलिकॉन का क्या ग्रीस है पता नहीं। अभी इसमें ग्रीसिंग करके उसके बाद इसमें हेडसेट फिट करेंगे जो बोर्डसी का ओरिजिनल हेडसेट है, ठीक है। तो हेडसेट ये रहा बोर्डसी का ओरिजिनल वाला, ये देखो। ये तो नीचे सस्पेंशन में लग जाएगा। ये है बोर्ड्स का टॉप वाला, ये नीचे वाला, ये ऊपर वाला। अभी इसके उल्टा साइड भी हम ग्रीसिंग कर लेते हैं। बोला लाल ग्रीस है इसको आदि के अरे बोललाম तो কে বাড়ি যা বাড়ি যা বাড়ি যা আদি কে আগে বলো কেউ নেই এখানে আদি বলে ওই পারে থাকে ওইখানে আছে পারলাম না কি রে এরকম করে দেবো। আমার হাতটা শোনো দেখে দাও। ভারী আছে ভিডিওটা বন্ধ। কি করে দিও এখানে ধর কাপড়টা তলে দেবো। ব্যাস এ দেখো ক্যামেরা অন করেছিলে কিন্তু আওয়াজ নেই তো। কি বলছি ক্যামেরা ভালো হচ্ছে তো আর একটা কথা বলি লাগাও স্পেশাল এসব তো একটা না, এটা উপরে দাও ডাইরেক্ট। ভাইপারের কিন্তু হেড টিউব বড় থাকে, আগেই বললো। কাটতে হবে নাকি? কাটতে তো হবে, জানি তো ভালো। আর একটা আছে আরে মা দেখিয়ে নিয়ে আসতে হবে, অনেক লাগে बंद हो गया। गाइस एक दिक्कत आ गया जिसमें इधर हमारा इतना सा बच रहा है। अभी इधर स्पेशल लगाना पड़ेगा मगर इसके पास स्पेशल है नहीं, तो अभी जुगाड़ करके चल जाएंगे। कल आके फिर से इसको सही कर देंगे या तो ये घर में ही सही कर देगा खुद से। अभी देखते हैं क्या होता है। দেখা হয়েছে একটু ক্যামেরাটা এদিকে ঘোরা, এরকম ঘুরে আটকে যায় এই সামনে এবার সামনে সামনে
पूरा बैठा पाँच पैक তলায় এমনি গাড়ি भाई कहीं ना होगा নিজে লাগাও उड़े जावे কিন্তু এদিকে না না পড়বে না তোলো না ঢোকাও इसका भी हालात तो मुर्शिद का तरफ है ये तो फूटा ही नहीं जानता है अरे फूटो खुঁজে পাচ্ছে না কিরকম হ্যাবলা মাল अरे ये देखो ऐसा हो रहा है बिल्ड बस इसको लगा दिया अभी इसमें बाकी है इधर से नट लगाएंगे सामने से इधर में अभी व्हील को एडजस्ट करेंगे क्यों व्हील मेरे को लग रहा है थोड़ा सा इस साइड में थोड़ा सा हिला हुआ है अभी इसको एडजस्ट करेंगे एंड नेक्स्ट हम करेंगे कि इसको हम नट लगा लेंगे एंड इधर का तो स्पेसर का कुछ कर नहीं सकते स्पेसर तो नहीं है अभी इसको भाई काट लेगा इधर से कटिंग करके इतू सा कट कर लेगा पूरा इधर से कट कर लेगा काट करके इधर इसको लगा लेगा एंड ग्रिप फ्लिप सब हम लगा देंगे आज बीवी सेट लगा देंगे सब हो जाएगा अभी इसमें ग्रिप फीडिंग हो रहा है भाई को घुसाना नहीं आता हम घुसा देते बेटा ढीले दिखा है ना ये भी इधर से भी फीड होगा भाई को बोला हम ओडीआई का ग्रिप लगाओ वो अच्छा होता ओडीआई का ब्लू कलर का ग्रिप लगा था भाई मस्त लगता है इसमें ब्लू या तो रेड दोनों ही बेस्ट लगता तो अभी इसमें हैंगर लगा जा रहा है देख लो नट अरे चक्का फिर बाहर आया भाई हैंगर भी लग गया अभी दोनों तरह से नट को हम टाइट कर देंगे एंड ঢুকবে চাকাটা আগে ঢুকবে অনেকটা আগে ঢুকবে বা চাকা আর আগে হ্যাঁ আগে এগোবে আগে আরে না অ্যাডজাস্ট করতে হবে না তোমার চাকাটা আমি মিডিল করছি না এটা সেটা দেখো চ্যালেঞ্জ এমনি রেঞ্জে আছে এই বোল্ট দাও अरे अभी पूरा व्हील एडजस्ट कर दिया एकदम मिडिल में थोड़ा सा 19-20 हो सकता है अभी साइकिल का हालत कुछ ऐसा है अभी इसमें एडजस्ट हो रहा है ब्रेक देन भाई सब कुछ धीरे धीरे लगाएगा अभी इसमें हम लगाएंगे चेन गाइड एंड बीवी सेट इधर ग्रीसिंग करके ये लोकल ग्रीस से ये जो पाकी ग्रीस आता है 35 रुपीज़ का बोर्ड्स बिल्ड हो रहा है 35 रुपीज़ का ग्रीस क्या बोले इसको भाई कुछ बोलने का नहीं है चलो लगाते हैं इसमें इसका होल तो मस्त है यार ऐसे ऐसे यू भाई ये कुछ होल पहचाना हुआ लग रहा है ये देखो सो अभी खाना पीना हो रहा है भाई इधर चिकन कोसा एंड भाई लच्छा परोठा मजा है ना भाई देखो भाई इधर है चिकन लॉलीपॉप सो गाइस फाइनली दैट्स इट फुल साइकिल बिल्ड हो गई है बस गियर का तार लगाना बाकी है एंड इधर देखो भाई साइकिल क्या ही लग रहा है सिनेमैटिक शॉट तो दे देंगे अब साइकिल का फाइनल लुक देखो इसका रिव्यू वीडियो हम बाद में लाएंगे इसमें क्या क्या पार्ट्स बिल्ड हुआ है ठीक है वो सब वीडियो बाद में होगा पहले साइकिल का लुक देख लो ये भाई सीट पोस्ट तो देखो कलर मतलब खतरनाक ही लग रहा है कुछ साइकिल का लुक एंड इसमें अभी बहुत कुछ बाकी है जैसा इसका सॉकर चेंज होगा उसके बाद सामने का ब्रेक लगेगा जिसमें ब्रेक नहीं है क्या ही साउंड है देख लो भाई साउंड तो सुन लो एक बार वो तार तार भाई साहब तो यही था आज का वीडियो अभी नेक्स्ट वीडियो लाएंगे भाई बाद में आज का वीडियो यही तक था एंड ये रहा बच्चा क्या ही दांत है भाई सो यही था आज का वीडियो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं क्या होता है